हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल असीम मॉनिटर पर। अगर दोस्तों आप Facebook के अंदर कोई भी वीडियो स्क्रॉल करते हो या दोस्तों कोई भी रील्स स्क्रॉल करते हो तो यहाँ पर आपको दोस्तों उस वीडियो का साउंड नहीं आ रहा है एंड यहाँ पर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम दिख रहा है, दिस रील हैज नो साउंड करके एक प्रॉब्लम बता रहा है। तो अगर आपके भी साथ ये प्रॉब्लम चल रहा है दोस्तों, अगर आपका भी फेसबुक वीडियो में यानी कि अगर आप किसी का वीडियो स्क्रॉल करते हो, किसी का वीडियो देखते हो, उसमें दोस्तों उस वीडियो का आवाज यानी साउंड नहीं आ रहा है एंड यहाँ पर आपको बता रहे हैं दिस रील हैज नो साउंड या दिस वीडियो हैज नो साउंड करके प्रॉब्लम आ रहा है फेसबुक के अंदर। तो वीडियो को फुल वॉच करना। इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा इसका सॉल्यूशन क्या, फाइनल सॉल्यूशन, अगर आपको ये क्यों नहीं आवाज आ रहा है ये भी आपको बताऊंगा। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा एंड अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं हुआ तो लाइक कर लेना जरूर। यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे बता रहा है दिस रील हैज नो साउंड एंड नीचे आपको बता रहा है मुझे ऑडियो में बिकम अनअवेलेबल बिकॉज ऑफ म्यूजिक राइट चेंजेस और अदर इश्यूज। यानी कि यहाँ पर बता रहे हैं ये इसका जो ऑडियो है वो अभी अनअवेलेबल है बिकॉज इसका जो म्यूजिक राइट है वो चेंज हो चुका है कोई अदर इशू के लिए, कोई कारण के लिए इसका जो राइट है वो चेंज कर दिया गया है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, बहुत सारे वीडियो में क्या होता है फेसबुक के अंदर, अगर आप देख से मैं आपको दिखा देता हूँ। मैं इसका साउंड ऑफ करके फेसबुक ओपन करता हूँ, मेरा फेसबुक ओपन कर लिया। यहाँ पर बहुत सारी वीडियो का मुझे साउंड आएगा, जैसे आपको मैं दिखा देता हूँ इस वीडियो का मुझे साउंड आएगा या दोस्तों बहुत सारे वीडियो साउंड होगा। बहुत सारे क्या होता है, बहुत लोग वीडियो अपलोड कर देता है उस टाइम पे, यानी कि उसका साउंड भी आ जाता है साउंड देकर, म्यूजिक देकर, लेकिन बाद में क्या हो जाता है उस वीडियो का यानी कि दोस्तों उसका जो राइट है वो कोई दूसरे के पास चला जाता है। इसके कारण वो उसका राइट कोई इशू के कारण उसको बंद कर देता है, यानी उसको हटा देता है। तो इसके कारण कभी कभी उस वीडियो में यानी कि याद दोस्तों वहां पर साउंड नहीं दूसरे को सुनाई दे रहे हैं, आपको नहीं सुनाई दे रहा है, दूसरे का पोस्ट है वो आपको नहीं दिखाई दे रहा है। इस तरीके से होता है। बहुत सारे क्या होता है उसका दोस्तों म्यूजिक वो खुद चेंज कर देता है या खुद हटा देता है, इसके कारण आपको सुनाई नहीं देता है या उसका आवाज नहीं आता है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करने का कुछ नहीं है, उससे अगर आपका बात होता है तो आप कीजिएगा उसे कि म्यूजिक चेंज कर दो, नहीं तो दोस्तों वहां पर उसे बोलना कि म्यूजिक का आपका वीडियो में आवाज नहीं है और उसका राइट चेंज हो चुका है, तो आप दूसरे कोई म्यूजिक लगा दो, नहीं तो दूसरे कोई आवाज दे दो एंड आपका क्या होगा उसके बाद आपका आप अगर देखोगे तो उसका वीडियो का आवाज आपको सुनाई देगा एंड उसका जो भी म्यूजिक है वो आपको सुन पाओगे। तो ये है दोस्तों, इसका सॉल्यूशन कुछ नहीं है। एंड अगर आपका दोस्तों प्रॉब्लम आ रहा है सभी वीडियो में, तो और एक काम कर सकते हो, आपको दिख जाएगा प्ले स्टोर मोबाइल पर, जो प्ले स्टोर है ना, गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना होगा। इस तरीके से ओपन करने के बाद आपको सिंपल सर्च बार में आकर सर्च करना होगा फेसबुक। इस तरीके से सर्च कर लीजिएगा फेसबुक। फेसबुक अगर आपका अपडेट है तो पहले आप अपडेट कर लीजिएगा। उसका दोस्तों क्या करना होगा, फेसबुक का ऊपर आपको क्लिक करके रखना होगा। क्लिक करके रखने के बाद आई बटन या ऐप इन्फो में क्लिक करके इसका दोस्तों सिंपल आपको स्टोरेज में क्लिक करके इसका क्लियर कैचे एंड क्लियर डेटा कर लीजिएगा। इस तरह से क्लियर डेटा में क्लिक कर क्लियर डेटा कर लीजिएगा और एक काम आप फोर्स स्टॉप कर लीजिएगा। उसका दोस्तों फेसबुक ओपन करोगे आपको दूसरे का वीडियो का साउंड आपको सुनाई देगा। अगर सॉल्व हो गया तो कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।